इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड्स कि आप अपने मोबाइल फोन के कीबोर्ड टाइपिंग साउंड को कैसे ऑन कर सकते हैं। मतलब कि दोस्तों अगर आप जो है अपने कीपैड से कोई भी मैसेज टाइप करते हैं तो दोस्तों टाइप करने वक्त आपको जो है एक साउंड सुनाई नहीं देता है जब आप टाइप करते हैं। तो अगर आप इसे ऑन करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए ज्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको जो है अपने कीपैड को ओपन कर लेना है। जब आप कीपैड को ओपन कर लेंगे तो आपको यहां पर देखिए एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहां पर क्लिक करिए और उसके बाद आपको यहाँ प्रीफरेंस का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड ऑन की प्रेस का। तो आपको क्या करना है कि आपको इसके साउंड वाली सेटिंग यानी कि यहाँ पर क्लिक करके ये सेटिंग ऑन कर देना है। अब दोस्तों आप अपने कीबोर्ड से कुछ भी टाइप करेंगे तो दोस्तों टाइप करने के साथ साथ आपको एक साउंड सुनाई देगा। जैसे देखिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर जो भी टाइप कर रहा हूँ तो इसके साथ एक साउंड सुनाई दे रहा है। तो इस तरीके से आप जो है अपने मोबाइल के कीबोर्ड टाइपिंग साउंड को ऑन कर सकते हैं। अगर यहाँ पर वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।